सुबह उठना कितना मुश्किल होता है, पर अब नहीं। सबसे पहले नो मोर टिक टिक साउंड, क्वाइट स्वीप मूवमेंट है, सो यू स्लीप पीसफुली। और ये सिर्फ सुंदर ही नहीं, सुपर स्ट्रॉन्ग भी है। देखो 3 मीटर्स एंटी फॉल फीचर। सुबह की घंटी। देखिए कौन आया है मैदान में। नो साउंड, बॉल बिना आवाज के बाउंड्री पार। अंधेरे में भी चमकता है जैसे स्टेडियम लाइट्स। सुपर ड्यूरेबल, पक्का फीगा, हर पिच पे चलेगा, स्कोर करो।